बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसुची बड़ वर्षा भाषिब ओडिशा तबे 26 रु राज्य में छेचिब प्रबल वर्षा मौसम को सक्रिय कर घूर्णिबलय जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर सांग साथी मन को वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचोंदे पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे नाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तो मौसम को सक्रिय कर घूर्णिबलय बंगोपसागर 26 तारिख बेलू सृष्टि हम घूर्णिबलय प्रभाव में 26 राज्य में बढ़ वर्षार परिमाण तेज आसंता 5 दिन जाए प्रबल वर्षा हो 26 मयूरभंज केन्दुझर गजपति कंधमाल रायगड़ा कलाहांडी और कोरापुट में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी कर पाणीपाग विभाग तेज आ सहित घड़घड़ी बिजुली सहित वर्षा संभावना रही जिलागुड़िक हो बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज और केन्दुझर तेज 27 3 जिले में अति प्रबल वर्षा सहित 5 जिले में प्रबल वर्षा होगा नहीं सतर्क सूचना 28 भी 2 जिले में अति प्रबल वर्षा सहित 6 जिले में प्रबल वर्षार संभावना थिबा पाणीपाग विभाग कहिछि यदि सारा राज्य को मौसुमी छुई सारी हेले एबे भी अनेक जिले में नियंत्रित वर्षा लगी रही जून 1 रु वर्तमान सुधा मात्र 91.8 मिलीमीटर वर्षा होइछि तेज राज्य में 41% कम वर्षा होइछि 6 जिले में स्वाभाविक वर्षा होइता बेले 24 जिले में नियंत्रित वर्षा रेकर्ड होइछि बंगोपसागर सृष्टि हम घूर्णिबलय आहरी सक्रिय हम मौसुमी वायु बढ़ वर्षार विस्तृति 26 रु राज्य में भल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना 26 रु 28 जाए किसी जिले में हो प्रबल वर्षा तेज जून मासरे नियंत्रित वर्षा को सबुठी चिंता चाषी कूल हताश पाणीपाग विभाग कहला नियंत्रित वर्षार हो क्षति भरणा तेज मौसुमी सक्रिय होगा किसी स्थान में प्रबल वर्षा नहीं अलर्ट जारी कर पाणीपाग विभाग तेज आसंता 5 दिन वर्षा हो 48 घंटा जाए हल्का वर्षा हो आ 26 रु बढ़ वर्षार विस्तृति 26 रु 28 किसी स्थान में प्रबल वर्षा सहित सारा राज्य में हल्का मध्यम धरण वर्षा हो 26 मयूरभंज केन्दुझर गजपति कंधमाल रायगड़ा कलाहांडी और कोरापुट में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी कर पाणीपाग विभाग तेज आसंता 3 दिन उपकूल दक्षिण अभ्यंतरण उत्तर अभ्यंतरण जिलागुड़िक बिजुली घड़घड़ी सहित 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित वर्षा संभव रही है नजर रखी पाणीपाग केन्द्र सतर्क सूचना जारी कर सारा राज्य को मौसुमी छुई सारी हेले एबे भी नियंत्रित वर्षा लगी रही जून 1 रु आज सुधा 154.6 मिलीमीटर वर्षा होगा बेले हेउछि मात्र 91.8 मिलीमीटर वर्षा तेबे एबे सुधा राज्य में 41% कम वर्षा होइछि मात्र 6 जिले में स्वाभाविक वर्षा रेकर्ड कर 24 जिले में न्यूनतम वर्षा रेकर्ड कर तेज घूर्णिबलय आसंता 27 कि 28 लघुचाप रूप नवा आकलन कर पाणीपाग विशेषज्ञ आगक बड़ वर्षा होगा न्यूनतम वर्षार परिमाण कमिपार बोली अनुमान करा जाउछि।